नाज़रीन, आइए आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक कॉमन सब्जेक्ट के मुतालिक में बात करते हैं। उसको हम कॉमन कोल्ड ही कहते हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जो आमतौर पे सर्दियों के मौसम में देखी जाती है। आमतौर पे देखा ही जाता है कि जो भी वायरल डिजीज़ होती हैं उनको अपने आप को डेवलप करने और डिजीज़ कॉज करने में सर्दियों का मौसम जो है बहुत हेल्प करता है। तो इसी टॉपिक को हम कॉमन कोल्ड कहते हैं, जिसको लोग जो है फ्लू भी कह देते हैं। लेकिन कॉमन कोल्ड एक ऐसी बीमारी है जिसमें आप आम तौर पे ऐसे सिम्टम्स देखते हैं जो बच्चों को, बड़ों को, सबको ही लगते हैं आम तौर पे। और इसमें आप ये जो सिम्टम्स होते हैं उसमें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सोर थ्रोट, फीवर और उसके साथ हेडेक्स और बॉडी वगैरह में जो है आप बिल्कुल बीमारी जैसे असरात जो है महसूस करते हैं। आमतौर पे देखा ही जाता है कि ये बाज़ वायरसेस हैं जो ये कॉज करते हैं। उसमें कॉमन जो वायरसेस हैं उसमें एडिनो वायरस, राइनो वायरस, एको वायरस, पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस और कोरोना वायरस आम तौर पे कॉज करते हैं। और याद रखिएगा ये आम तौर पे वायरल इन्फेक्शंस के ज़रिए फैलता है। अब इसमें जो है ड्यूरेशन कितना होता है, अगर किसी शख्स को ये इन्फेक्शन लगता है तो उसको ड्यूरेशन कितना लगेगा। तकरीबन अगर आप उसका ट्रीटमेंट ना भी करें तो तकरीबन हफ्ता 2 हफ्ते के बीच में एवरेज 10 दिन के अंदर जो है खुद ब खुद भी चला जाता है। लेकिन यकीनन अगर आप दवाइयाँ इस्तेमाल करेंगे तो उसमें आपको जो है सिम्टम्स को कंट्रोल करने में आसानी होगी और आपको रिकवरी जल्दी हो जाएगी। अब ये देखा जाता है कि ये फैलता कैसे है। इसमें आम जो फैलने की वजह होती है वो नज़ला, अगर आप टच कर रहे हैं, आपने नाक में लगाया है, या खांसी हुई और आपने हाथ जो है फिर दूसरे को लगा वही हाथ, या किसी तरह भी आपका सलाइवा या थूक जो है आप किसी से बहुत क्लोज हो रहे हैं या बच्चों को प्यार कर रहे हैं तो उसमें आप इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके साथ साथ देखा गया है कि चूँकि वायरल इन्फेक्शन होता है ये खुद ही आता है, खुद ही चला जाता है। तो अगर हम ये देखते हैं कि ये 10 दिन के अंदर खुद ही चला जाना है तो हमने आम तौर पे क्या करना है, इसको प्रिवेंशन करना है। प्रिवेंशन का मतलब ये है कि हम ऐसी एहतियाती तदाबीर यूज़ करेंगे कि जिसकी वजह से हमें टाइम पास करना होता है, जिसके बाद ये इन्फेक्शन चला जाएगा। एक बहुत ही ज़रूरी बात है जिसको हमें मालूम होना चाहिए कि कौन सी चीज़ें जो हैं वो वायरल इन्फेक्शन बिल्कुल मददगार साबित नहीं होती हैं, तो कोशिश करेंगे उसको आप अवॉइड करें। जैसे कि मैंने पहले बताया कि एंटीबायोटिक से वायरल इन्फेक्शन का कोई ताल्लुक नहीं है, उसमें कोई फ़ायदा नहीं होगा, तो उसको लेना बिल्कुल जो है गैर ज़रूरी है। इसके साथ जो है इसमें कोई एंटी वायरल दवाइयाँ बाज़ होती हैं जैसे हेपेटाइटिस में या दूसरी जगह यूज़ होती हैं, इसके लिए ऐसी कोई दवाई नहीं है। इसी तरह स्टेरॉइड्स को जो अवॉइड करें। स्टेरॉइड्स को हम हर चीज़ का समझते हैं कि स्टेरॉइड के देने की वजह से शायद नज़ला, खांसी किसी में फ़र्क पड़े, लेकिन जो एक्सपेरिमेंट्स, स्टडीज़ किए गए हैं उसमें देखा गया है कि स्टेरॉइड्स का कोई रोल नहीं है। इसी तरह जो है अगर आप एलर्जी के मेडिसिन इसमें अलोन सिर्फ यूज़ करें, एंटी एलर्जी मेडिसिन, तो स्टडीज़ में शो होता है कि उससे भी उसमें कोई फ़ायदा नहीं होता है। दूसरा ये कि अगर आप देखें कि स्टीम आपको फ़ायदा करेगी तो नज़ला, खांसी में जो है स्टीम फ़ायदा नहीं करते। इसी तरह बाज़ वाइटामिन हम सोचते हैं कि हम उसको लें तो उससे हमें, तो अगर आपको इन्फेक्शन हो गया, अब अगर आप ले रहे हैं विटामिन डी, विटामिन सी, विटामिन ई, तो उसमें जो है इससे कोई फ़ायदा नहीं होता। इसी तरह जो है दूसरी दवाई होती हैं जो खांसी के लिए एंटीटसिव कहलाती हैं, जो ख़ास अगर आप वो लें, या एक्सपेक्टोरेंट लें कि आप सोचें कि खांसी को जो है वो दबाने वाली या खांसी को निकालने वाली जो एक्सपेक्टोरेंट या गुआइफेनेसिन हो या कोडीन हो, तो इसमें जो है वो कोई फ़ायदे की चीज़ नहीं होती। तो लेकिन ये देखा गया है कि अगर विटामिन सी आप रेगुलर बेसिस पे लेते रहें, कम से कम 3 महीने से आप ले रहे हों, तो उसमें जो है वो इस इन्फेक्शन को कट डाउन करने में हेल्प करता है। तो नाज़रीन, हमें उम्मीद है कि इस इंफॉर्मेशन के बेस पे अगर सर्दियों के मौसम में आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी होता है तो आप इस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करके अपने आप को जो है वो गैर ज़रूरी दवाइयों से ख़ास तौर पे बचा सकते हैं। शुक्रिया। नाज़रीन, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि आपको मज़ीद इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे। शुक्रिया।